तो टुडे वी आर गोइंग टू डिस्कस द एप्लीकेशंस ऑफ द पोटेंशियोमीटर। एज वी हैव डिस्कस्ड देयर कैन बी सेवरल एप्लीकेशंस ऑफ द पोटेंशियोमीटर्स अपार्ट फ्रॉम द वोल्टेज मेजरमेंट और ईएमएफ मेजरमेंट। द इम्पॉर्टेंट थ्री एप्लीकेशंस आर द मेजरमेंट ऑफ रेजिस्टेंस, especially the small resistance, calibration of voltmeter, calibration of ammeter. So we have discussed the two applications, measurement of resistance and calibration of voltmeter in the earlier class. Today we are going to discuss the third application, that is the calibration of ammeter. The ammeter is very important device instrument that is used for the measurement of current in the circuit. It is the setup for measurement of current and the calibration of ammeter with the potentiometer. Here is the stabilized DC source. There are two potentiometers are used in the circuit. One is the course adjustment and another potentiometer is for the fine adjustment. Course adjustment means the rough adjustment. Fine, a very small value can be adjusted with this fine adjustment potentiometer. There is a ammeter also in the circuit. And in series of the ammeter, there is a standard resistance S. The output of the standard resistor is connected with the potentiometer. Means the voltage output at the standard resistor will be measured by the potentiometer circuit. So that is shown in this diagram. Now we are seeing how the ammeter can be calibrated with this circuit. A standard resistance of suitable value and sufficient current carrying capacity is placed in series with the ammeter under calibration. जैसा कि इस डायग्राम में बताया गया है कि अमीटर के सीरीज में एक स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस हम लगा देते हैं एंड सपोज ड्यू टू दिस डी सी सोर्स आई करेंट इज फ्लोइंग इन दिस सर्किट। इस सर्किट में आई करंट फ्लो हो रहा है। द वोल्टेज अक्रॉस द स्टैंडर्ड रजिस्टर इज मेजर्ड विद द हेल्प ऑफ पोटेंशियोमीटर। बिकॉज आई करंट इज फ्लोइंग सो वोल्टेज अक्रॉस दिस स्टैंडर्ड रेजिस्टेंस वी एस विल बी इक्वल टू आई इनटू वैल्यू ऑफ दिस स्टैंडर्ड रजिस्टर दैट इज द एस। तो वी एस विल बी आई इंटू एस दैट इज मेजर्ड विद द पोटेंशियोमीटर, जो कि हम पोटेंशियोमीटर से मेजर कर लेते हैं। हियर वी हैव सोन इट, देन आई विल बी इफ वी हैव मेजर्ड द वी एस देन आई विल बी वी एस अपॉन एस, that is the value of I in this standard resistor में जो current flow हो रहा है उसकी value इस तरह से होगी। That is shown by this value of I is shown by ammeter, ये ammeter indicate करेगा इसको। Since the resistance of the standard resistor is accurately known and the voltage across the standard resistor is measured by a potentiometer,
So the value of calculated value of I will be also true. इससे क्या होगा, जो हमारे पास पोटेंशियोमीटर के थ्रू वोल्टेज मेजर करके जो हमने I को कैलकुलेट किया है, दैट इज द ट्रू वैल्यू ऑफ I. तो इस ट्रू वैल्यू ऑफ I को वी विल कंपेयर साइमल्टेनियसली, I विल ऑल्सो इंडिकेटेड बाई अमीटर, ये अमीटर भी I की वैल्यू को इंडिकेट करेगा. तो बोथ शुड बी द सेम, द वैल्यू इंडिकेटेड बाई अमीटर और द वैल्यू इंडिकेटेड बाई द कैलकुलेटेड बाई द पोटेंशियोमीटर शुड बी सेम. देन इट मीन्स द अमीटर इज फुली कैलिब्रेटेड. इफ इट इज नॉट फुली कैलिब्रेटेड देन अमीटर इज एरर कर्व इज ड्रॉन. कैलिब्रेटिंग एन अमीटर इज वेरी एक्यूरेसी इज नीडेड. तो ए कैलिब्रेशन कर्व इंडिकेटिंग द एरर एट वेरियस स्केल रीडिंग ऑफ द अमीटर मे बी प्लॉटेड, दैट व्हाट इज द एरर इज कमिंग. सपोज बाय पोटेंशियोमीटर आई इज मेजर्ड, वैल्यू इज 5 मिली एम्पियर एंड द वैल्यू मेजर्ड बाय अमीटर इज 4 मिली एम्पियर, देन इट मींस देयर इज ए 1 मिली एम्पियर एरर. That can be rectified by calibrating the ammeter को हम इस तरह से स्क्रू ड्राइवर से एडजस्ट कर सकते हैं कि वो हमारी करेक्ट वैल्यू को इंडिकेट करे. तो दैट इज द मेथड ऑफ कैलिब्रेटिंग द अमीटर विद द हेल्प ऑफ ए पोटेंशियोमीटर. ये एक मेथड है जिसकी हेल्प से हम पोटेंशियोमीटर की हेल्प से अमीटर को कैलिब्रेट कर सकते हैं. Now we are seeing the some problems, numerical problems. Like the problem is, during the measurement of a low resistance using a potentiometer, the following readings were obtained. Voltage drop across the low resistance under test is इतने volt. Voltage drop across 0.1 ohm standard resistor is 1.0235 volt. Calculate the value of unknown resistance. Calculate the value of current in unknown resistance. Calculate the power loss in unknown resistance. Because this problem is related with the measurement of low resistance, so we take the circuit diagram of the measurement of low resistance. विद द हेल्प ऑफ पोटेंशियोमीटर हमने ये सर्किट डायग्राम लिया था. इन दिस सर्किट डायग्राम वी ऑब्जर्व द अननोन रेजिस्टेंस का जो फॉर्मूला हमने कैलकुलेट किया था, दैट वाज द आर इजकल टू वी आर अपॉन वी एस इंटू एस. दैट वाज द फॉर्मूला फॉर मेजरमेंट ऑफ द अननोन रेजिस्टेंस. So first the voltage drop, here we needed the what is the VR, voltage VR is the voltage drop across unknown resistance R. इस resistance के across voltage drop है, that is denoted by VR. VS is the voltage drop across the standard resistor, that is given by the VS. And S is the value of this standard resistor, that is given by 0.1 ohm. ये हमें 0.1 ohm यहाँ पर indicated है. That is the value of the standard resistor. So the R will be, by putting these values, we can find the value of R. That is VR is the this value, VS is this value, multiplied by S, that is 0.1 बराबर 0.0412 ohm. That is the value of the R, unknown resistance. Similarly, we also want to calculate the current flowing in the unknown resistance. That is our second object.
calculate the value of current in unknown resistance. So here we can see the current, because unknown resistance is in series with the standard resistor. So current flowing in both the resistance I will be same, that there will be no difference. So we calculate the current flowing in the resistor S, by which that will be the same current will flow in resistor R. So we are calculating I is equal to Vs upon S that we are taking. Now Vs is given 1.0235 volt voltage across the standard resistor, that is already given in the problem, 1.0235 volt. So we put the 1.0235 volt and value of S is this. So I will be 10.235 ampere. Same current I will flow through the unknown resistance. So the current flowing through the unknown resistance I will be 10.235 ampere. Now the third problem is the calculate the power loss in the unknown resistance. So power loss we know in the unknown resistance, power loss P is equal to I square R. Then I is, we have calculated 10.235 ka whole square into value of R is 0.0412. ये हमारा यहाँ पर R कैलकुलेट होकर आया है 0.4. R की वैल्यू जो हमारी कैलकुलेट हुई है, दैट इज वी हैव कैलकुलेटेड द अननोन रेजिस्टेंस वैल्यू इन द फर्स्ट प्रॉब्लम. सो बाय विच वी कैन कैलकुलेट द वैल्यू ऑफ पावर, दैट विल बी द 4.13 वॉट. वी हैव पुट द वैल्यू ऑफ R फ्रॉम हेयर, यहाँ पर हमने ये R की वैल्यू को पुट किया हुआ है यहाँ पर, जो कि हमने फर्स्ट प्रॉब्लम में कैलकुलेट की थी. तो इस तरह से हम इस प्रॉब्लम को कर सकते हैं. दैट इज वेरी इजी. वी शुड बी फैमिलर विद द सर्किट डायग्राम. अगर हम सर्किट डायग्राम से फैमिलर हैं, देन वी कैन इजीली प्लॉट, we can easily do the numerical problem. The one problem is also given, that is the problem number 2, in which that is related with the slide wire potentiometer, has a working battery voltage of 3 volt with negligible internal resistance. The resistance of slide wire is 400 ohm and its length is 200 centimeter. A 200 centimeter scale is placed along the slide wire. Slide wire has 1 mm scale division and it is possible to read up to 1 upon 5th of a division. The instrument is standardized with 1.018 volt standard cell with a sliding contact at 101.8 centimeter mark on scale. Now calculate the working current, the resistance of series rheostat, the measurement voltage range and the resolution of instrument. ये हमको चार चीजें calculate करनी है. So that is the diagram of the slide wire. In the first problem we want to calculate the working current. ये हमारे slide wire का जो डायग्राम है. सिंस द इंस्ट्रूमेंट इज स्टैंडर्डाइज्ड विद एन ईएमएफ ऑफ 1.018 वोल्ट, दैट इज गिवन इन द प्रॉब्लम, विद स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट एट 101.8 सेंटीमीटर. जब ये हमारा स्लाइडिंग कॉन्टैक्ट है 101.8 सेंटीमीटर होता है, तब हमारा ये स्टैंडर्ड सेल के वोल्टेज के बराबर VR को देता है, वोल्टेज को देता है.
रेजिस्टेंस ऑफ 101.8 सेंटीमीटर लेंथ ऑफ वायर, बिकॉज इट इज गिवन दैट द रेजिस्टेंस ऑफ स्लाइड वायर इज 400 ओम एंड इट्स लेंथ इज 200 सेंटीमीटर. सो द रेजिस्टेंस ऑफ 200 सेंटीमीटर लेंथ इज 400 ओम. सो द रेजिस्टेंस ऑफ 1 सेंटीमीटर लेंथ इज 400 अपॉन 200 एंड द लेंथ 101.8 सेंटीमीटर, देन द रेजिस्टेंस विल बी 101.8 से अगर हम इसको मल्टीप्लाई कर देंगे तो 203.6 ओम. दैट इज द रेजिस्टेंस ऑफ दिस वायर एट द बैलेंस कंडीशन अप टू ए और सी के बीच का इतना रेजिस्टेंस है. तो वर्किंग करंट आई एम इज इक्वल टू, बिकॉज इट इज इंडिकेटिंग द 203.6, बिकॉज आई एम इज द वी इज इक्वल टू आई आर. नाउ द वर्किंग करंट आई विल बी वोल्टेज अक्रॉस दिस इज एट दिस टाइम द वोल्टेज अक्रॉस दिस इज इक्वल टू द स्टैंडर्ड वोल्टेज दैट इज द 1.018 वोल्ट. सो द करेंट विल बी वोल्टेज अपॉन रेजिस्टेंस. सो 0.005 एम्पियर इज मिली एम्पियर और 5 मिली एम्पियर इज द वैल्यू ऑफ वर्किंग करेंट आई एम. तो इन दिस सर्किट द वर्किंग करेंट आई एम will be equal to 5 milliampere. जो working current होगा वो 5 milliampere इस circuit का होगा. Now second problem is the resistance of series rheostate. जो ये rheostate लगा हुआ है इसका कितना resistance होगा, that we want to calculate. Total resistance of the battery circuit इक्वल टू रेजिस्टेंस ऑफ रियोस्टेट प्लस रेजिस्टेंस ऑफ स्लाइड वायर. तो दैट विल बी द टोटल रेजिस्टेंस ऑफ दिस सर्किट. जो यहाँ ये सर्किट दिखाई दे रहा है, इस सर्किट का टोटल रेजिस्टेंस बैटरी सर्किट का रियोस्टेट और स्लाइड वायर के रेजिस्टेंस के इक्विवेलेंट होगा. तो दैट वी हैव गिवन दैट रेजिस्टेंस ऑफ रियोस्टेट इक्वल टू टोटल रेजिस्टेंस माइनस रेजिस्टेंस ऑफ स्लाइड वायर. तो टोटल रेजिस्टेंस कैन बी कैलकुलेटेड बाय वर्किंग करंट इज द 5×10⁻³. दैट इज द वर्किंग करंट एंड वी इज इक्वल टू आई आर. तो वी वांट टू कैलकुलेट द आर. तो आर इज इक्वल टू वी अपॉन आई और वी इज द 3 वोल्ट दैट इज गिवन इन द प्रॉब्लम. कि जो हमारा टोटल उसमें जो वोल्टेज ड्रॉप हो रहा है दैट इज द 3 वोल्ट. ये यहाँ पर दिखाया हुआ है. बेसिक स्लाइड वायर पुट है वर्किंग बैटरी वोल्टेज ऑफ 3.0 वोल्ट. तो बैटरी जो हमारी है वो 3.0 वोल्ट की है. तो दैट इज द हमने क्या लिया 3.0 वोल्ट यहाँ पर कंसीडर कर लिया एंड वी कैलकुलेट द 3 अपॉन करेंट. इससे हमने क्या निकाला, रेजिस्टेंस आ गया. ये हमारा टोटल 400 स्लाइड वायर का दिया हुआ है तो रिमेनिंग 200 ओम हमारे रियोस्टेट का रेजिस्टेंस आ जाएगा. नाउ द मेजरमेंट रेंज इज द टोटल वोल्टेज अक्रॉस द स्लाइड वायर. तो रेंज ऑफ वोल्टेज मेजर्ड बाय स्लाइड वायर विल बी दैट इज द 400 इज द रेजिस्टेंस ऑफ स्लाइड वायर एंड 5×10⁻³ इज द करेंट. सो 2 वोल्ट इज द टोटल वोल्टेज मेजर्ड बाई स्लाइड वायर. इट कैन मेजर 0 to 2 वोल्ट. इस रेंज में वोल्टेज को मेजर कर सकता है. नाउ द फॉर द रिजोल्यूशन ए लेंथ ऑफ 200 सेंटीमीटर रिप्रेजेंट 2 वोल्ट बिकॉज टोटल लेंथ ऑफ द स्लाइड वायर इज 200 सेंटीमीटर. So that represent the 2 volt. So 1 mm represent a voltage of. तो हमें 1 mm में कितना होगा, that we want to calculate. So that will be the 2 upon
200 इंटू 1/10। इससे हमने कैलकुलेट किया कि 1 mm लेंथ है वो कितने वोल्टेज को रिप्रेजेंट करेगा, दैट इज द 1 mV हमारा आ रहा है कि ये 1 mV को मेजर करेगा। बेसिकली हमने इसको mm में कन्वर्ट कर लिया यहाँ पर, इसलिए हमें 10 से डिवाइड करना पड़ा, बिकॉज 200 इंटू 10 mm हो जाएगा ये, तो 1 mm में इतना वोल्टेज ड्रॉप होगा। अब हमसे कहा गया है कि सिंस इट इज पॉसिबल, रेजोल्यूशन होता है मिनिमम रीडेबल वैल्यू, तो 1/5 ऑफ mm हम रीड कर सकते हैं, तो रेजोल्यूशन ऑफ इंस्ट्रूमेंट इज 1 × 1/5 बराबर 0.2 mV, दैट इज द रेजोल्यूशन ऑफ द इंस्ट्रूमेंट। इस तरह से हम इस न्यूमेरिकल को कर सकते हैं। थैंक यू वेरी मच।